नमस्कार दोस्तों, गार्निश विथ रेनू इजी कुकिंग में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे तुलसी का काढ़ा, जिसे हम हर्बल टी भी कहते हैं। तुलसी का काढ़ा हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। बदलते मौसम की वजह से सर्दी, जुकाम और मामूली बुखार को ये आसानी से दूर करता है। वीडियो शुरू करने से पहले जो फ्रेंड्स मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही में जो बेल बटन बना है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की जानकारी उन्हें सबसे पहले मिले। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं तुलसी का काढ़ा बनाने की तैयारी। आइए अब हम तुलसी का काढ़ा बनाने की सामग्री देख लेते हैं। तुलसी का काढ़ा बनाना है तो हमें तुलसी के पत्ते चाहिए। 10 से 12 हम यहाँ तुलसी के पत्ते लेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच गुड़, 1 टुकड़ा अदरक का, 1 टुकड़ा दालचीनी का, 4-5 लौंग और 4-5 हम काली मिर्च लेंगे। 1 गिलास के लगभग हम पानी लेंगे और हम यहाँ पे हनी लेंगे जो हमें लास्ट में डालना है। तो आइए हम बनाने की तैयारी करते हैं। एक चाय के बर्तन में 1 गिलास पानी, कूटा हुआ अदरक, काली मिर्च, लौंग, हल्दी पाउडर, गुड़ और तुलसी डाल दी है। अब हम लो हीट पर इसे पकाएंगे। ये आधा हो जाना चाहिए ओरिजिनल क्वांटिटी से, तब तक हमें इसे बॉईल करना है और उसके बाद हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। हमारी हर्बल टी यानी कि काढ़ा अब अच्छे से तैयार हो गया है। खूब अच्छा उबल रहा है ये, इसमें बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब ये बिल्कुल तैयार है। चलिए अब हम इसे छान लेते हैं। हमारा गर्मा गर्म काढ़ा यानी कि हर्बल टी अब बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें हनी डालेंगे। हम इसमें अंदाज से 1 छोटा चम्मच हनी डालेंगे और मिक्स करेंगे। हमारा काढ़ा बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसका इस्तेमाल रोज करते हैं रेगुलर वे में, सुबह शाम थोड़ा थोड़ा, तो ये आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है और आपकी हेल्थ को भी एकदम फिट एंड फाइन रखता है। फ्रेंड्स, अब हमारा काढ़ा पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे जब यह हल्का गर्म हो तभी आप पिएं। दिन में 2 से 3 बार थोड़ा थोड़ा करके पीते रहें और देखिए आपकी तबीयत कितनी जल्दी ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और गार्निश विथ रेनू के साथ जुड़े रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।